जय मल्हार न्यूज चॅनलच्या सर्व प्रेक्षकांना सपना चौधरीचा नमस्कार नंदुरबार जिल्ह्यातील नवापूर शहरातील मेमणगल्लीतील सांडपाण्याची गटार नवीन बनवून द्या नवापूर नगर परिषद मेमणगल्ली गल्ली येथील नागरिकांचे पालिका प्रशासनास निवेदन परिसरात नगर परिषदेची सांडपाण्याची सहा इंची गटार असूनही ती कायम बंद आहे व त्यातून बाहेर पाणी निघते व या परिसरात दुर्गंधी पसरते व आता पावसाळ्याचे दिवस असल्याने परिसरात आरोग्याचा प्रश्न निर्माण होऊ शकतो मेमणगल्लीतील रहिवासी मागील पाच वर्षांपासून नगरपालिकेकडे विनंती करीत आहेत व मागील केलेल्या तक्रारी अर्जाची पालिकेच्या कार्यालयातील दप्तरी नोंद देखील आहे परंतु आजोपावे तो काहीही कार्यवाही झालेली नाही व या ठिकाणी असलेली पाईपलाईनची साईज देखील कमी आहे तर याबाबत परिसरातील नागरिकांनी प्रभागातील नगरसेवक यांना देखील वारंवार विनंती केली परंतु त्यांनी देखील याकडे लक्ष दिलेले नाही तरी रहिवासी नागरिकांच्या समस्येचा पालिका प्रशासनाने सहानुभूतीपूर्वक विचार करून परिसरात नवीन मोठ्या आकाराची नवीन गटार लाईन करून द्यावी भविष्यात त्रास होणार नाही या संदर्भात योग्य ती कार्यवाही तात्काळ करावी अन्यथा न्याय मिळण्यासाठी जिल्हाधिकारी नंदुरबार यांच्या कार्यालयात तक्रार दाखल करावी लागेल असे निवेदन नगरपालिकेला सादर केले आहे यावेळी असद खुरेशी जुनेद शेख खलील महमद इमरान पठाण मकसूद वोरा हारून लाखानी खलील शेख तोसिफ शेख अब्दुल रहीम शेख आरिफ सुलेमान बदुडा विजय बागूर अमजद दाऊद कुरेशी अमीन दाऊद कुरेशी सलाम दाऊद कुरेशी बेतच पानवाला खलील सलीम शेख शहादत पठाण याकूब पठाणसह महिला पुरुष यांच्या स्वाक्षऱ्या आहेत यावेळी माजी नगराध्यक्ष दामू बिराडे

गडर की प्रॉब्लम है और साफ़ सफ़ाई की प्रॉब्लम है और गाड़ी जो है कम आती है रोज़ आ जाना चाहिए और साफ़ सफाई वाले कभी कभी आते हैं तो रोज़ साफ़ सफ़ाई होना चाहिए साहब और 25 तीस साल से जो लाइट है पीली लाइट है मेमन गली में वो निकाल के सभी लाइट डाल दो आज हम जो है अभी नगर पालिका में मुख्य अधिकारी साहब को एक निवेदन दिया है जिसको लेकर मेमन गली के अंदर पाँच सालों से जो हमारी समस्या है वे गडर की लाइट जो आज से तीस पैंतीस साल पहले ये गडर की लाइन डाली गई थी जो हमेशा हर महीने के अंदर ये गडर की लाइन भर जाती है, जिसके कारण रोड के ऊपर पानी आता है और वो पानी ऐसा बहता है जिसकी वजह से तो यहाँ पे जाने आने वालों को तकलीफ़ होती है और यहाँ के बच्चे हमेशा उस पानी की वजह से बीमार रहते हैं और उसकी वजह से यहाँ पर मच्छर और दास वगैरह होती है हमने बार बार सरकारी मुख्य अधिकारी को और नगर पालिका को और उसके कर्मचारी को हमने निवेदन दिया और हमारे पास उसकी ओसी भी है और वहाँ के जो साफ़ सफ़ाई कर्मचारी है उनको भी हमने बार बार इसकी ताकीद की कि भाई हमारी गली का ये प्रोग्राम ये समस्या आप कब रिपेयर करेंगे और हमने अभी मुख्य अधिकारी साहब को ये कहा है कि भाई आप, आपके कर्मचारी को बुलाकर आपके रजिस्टर में देख सकते हैं कि भाई हमारी मेहमान गली की भाई कितने लोगों ने यहाँ से कंप्लेंट बार बार किया है उसमें जहीर भाई है आसद भाई है इमरान भाई है रहीम भाई है ये सारे लोगों ने बार बार वहाँ जाके एक ही कंप्लेंट की है कि सर ये हमारी जो गडर लाइन है कि भाई मुश्ताक भाई के घर से लेकर विजू भाई ताई के घर तक और दूसरी जो एक लाइन है हमारी वो यासिन भरूची से लेकर सुफ भाई भार के घर तक के और तीसरी एक लाइन है जो जूनी नेशनल बेकरी से लेकर हाजी लतीफ़ भाई कुरूशी के घर तक के ये सारी लाइन हमेशा कि हमेशा ये बंद हो जाती है और आज जो हमने निवेदन दिया है इसी को लेकर दिया है कि सर हमारी जो गडर लाइन जूनी है उसको नहीं कर दिया जाए और अगर हमने ये भी कहा है कि भाई आप अगर हमारी इस लाइन को नहीं करते हैं या पूरा नहीं करते तो हमको संविधान ने दूसरा दिया है कि भाई हम संविधान के मार्ग सर आगे की लड़ाई लड़ेंगे और इस आंदोलन को हम आगे और तेज करेंगे हमने सर से हमको ये उम्मीद है और सर ने हमको ये भी कहा है कि हम पिछले एक या दो महीने में आचार संहिता खत्म होने के बाद हमारे कर्मचारी को भेज कर उसका सर्वे करवा कर और ये काम को हम पूरा करेंगे इसी हमको उम्मीद है कि सर ये हमारे काम को जल्द से जल्द पूरा करें